आज मंगलवार है, चूहे को बुखार है, स्कूल नहीं जाना था, बस यही बहाना था। ओढ़ के चादर सो गया, सपनों में वो खो गया। बुधवार को बिल्ली आई, उसने घंटी 1 बजाई। टिन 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 सुन चूहा जागा, डर के मारे दुम दबा के भागा। बुखार गया, सब भूल गया। गुरुवार को की शैतानी, पी गया लस्सी और पानी। किचन में जाके ढूंढा चीज, बोला मम्मी और दो प्लीज। शुक्रवार को पहना चश्मा, खाया ब्रेड पे जैम खस्मा। बस्ता लेके होशियार बन गया, बोला मैं तो मॉनिटर बन गया। शनिवार को छुट्टी मनाई, पार्क में जाके रेस लगाई। रविवार को फिल्म